दुनिया की सबसे बड़ी पक्षी का नाम इंडियन कॉन्डोर है। इंडियन कॉन्डोर एक दक्षिणी अमेरिकी पक्षी है। यह पश्चिमी और दक्षिणी अमेरिका के इंडीज पहाड़ों के आसपास पाया जाता है। इस पक्षी का वजन करीब 16 किलोग्राम और पंख का फैलाव 3.3 मीटर तक होता है। दोस्तों, आपको ये जानकर हैरानी होगी, आखिर इतने वजन के बावजूद भी ये पक्षी आसमान में 172 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से लगातार 5 घंटे तक उड़ सकती है। ये जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और इसी तरह की जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।